नमस्कार, मैं डॉक्टर नरेंद्र गुप्ता फिर एक प्रेजेंट करता हूं केस आपके सामने। ये 6 मार्च 2012 का केस है। तो ये एक 12 साल के थोड़े से मोटे बच्चे का केस है। ये बहुत ज़्यादा बुद्धिमान नहीं लग रहा इसकी हरकतों से, और इसका पूरा परिवार मेरे से इलाज करवाता है, इसलिए इसकी माँ ने इसको मेरे पास दवाई लेने भेज दिया है। तो बच्चा बोलता है मेरे गले में दर्द है अंकल। अब ये अंकल मेरे को इसलिए कहते हैं क्योंकि बहुत पुराने मरीज हो जाते हैं तो एक फैमिली रिलेशन बन जाता है। तो बच्चा एकदम प्रसन्न प्रतीत हो रहा है, जैसे तो बीमारी का उसके ऊपर कोई भी प्रभाव नहीं हो रहा है। फिर आगे बताता है गले में दर्द है और खांसी आती है, तो उसके साथ बलगम आती है, तो उसे मैं फिर बाहर फेंक देता हूं। अब इतना बता के बच्चा चुप हो जाता है, मतलब इसका केस खत्म। तो पर मेरे को आगे पूछना है क्योंकि मुझे इससे मेंटल स्टेट मुझे मिल नहीं पा रही है। तुम बलगम बाहर क्यों फेंकते हो? मम्मी कहती है कि जब खांसी के साथ बलगम आती है और उसे हम अंदर ले जाते हैं तो वो एकदम और ज्यादा खतरनाक हो जाती है, इसलिए मैं उसको बाहर फेंक देता हूं। ये बिल्कुल एक रटे रटाए तोते की तरह मम्मी का डायलॉग इसने बोल के मुझको सुना दिया है। अच्छा, केवल मम्मी का कहना मानने के लिए बलगम फेंक देते हो या तुम्हें खुद को भी किसी खतरे का डर होता है? नहीं, मम्मी कहती है इसलिए मैं बाहर फेंकता हूं, क्योंकि मम्मी नहीं चाहती कि हम पढ़ाई के बीच में और ज्यादा बीमार हो जाएं, और मुझे भी बीमार होना अच्छा नहीं लगता है, इसलिए मैं बलगम बाहर फेंक देता हूं। 2 वजह हुई, मम्मी का कहना मानना है इसलिए फेंक रहा है, और दूसरा इसको बीमार पड़ना अच्छा नहीं लग रहा है। एक दूसरी बात है। अब हमारे पास इसकी बात को काटने के लिए एक ही स्टेटमेंट है कि आपको बीमार पड़ना अच्छा क्यों नहीं लग रहा है? क्योंकि मम्मी का कहना मानता है तो इसको नहीं मानना चाहिए क्या? ये तो हम सवाल कर नहीं सकते। तो मैं इससे पूछता हूं क्यों? अरे बीमार होना अच्छा क्यों नहीं लगता भाई? क्या वजह है? ऐसी क्या बात है? उसे बीमार होने में क्या खराबी होती है ऐसी? नहीं अंकल, बीमार होना अच्छा नहीं लगता है मुझको। अब रोगी मूर्खों की तरह या एक भोले बच्चे की तरह ऐसे मुस्कुराए चला जा रहा है जैसे तो उसको मेरे प्रश्न का कोई सटीक उत्तर समझ नहीं आ रहा है कि मैं जवाब क्या दूं इनका। अच्छा, इस पर मैं उसको कुछ हिंट देता हूं। अच्छा, मतलब बिस्तर पे लेटना पड़ता है इसलिए अच्छा नहीं लगता, या उससे परेशान हो जाते हो इसलिए अच्छा नहीं लग रहा, या बीमारी के बाद दवाई खानी पड़ती है इसलिए अच्छा नहीं लग रहा, या कोई और बात होती है? तुम्हारे मन में आखिर क्या चलता रहता है जो तुमको बीमार पड़ना अच्छा नहीं लगता? तो बच्चा आगे कहता है वो जो अच्छी अच्छी चीजें होती है ना, जैसे खेलना कूदना वगैरह, खाना पीना, सब बंद हो जाता है जी, और पढ़ाई भी अच्छे से नहीं कर पाते हैं, इसलिए बस मैं बीमार नहीं होना चाहता। उसने अपना लॉजिक दे दिया, रीजन दे दिया है। अच्छा, इस प्रकार की गड़बड़ से बचने के लिए तुम बलगम को बाहर फेंक देते हो या कोई और बात है? अब बच्चा मुस्कुरा कर बस इतना ही है, यही बात है, पक्की बात है ये तो मैं इसको कहता हूं इसके अलावा भी कोई और सावधानी बरतते हो तुम क्या, या बस केवल बलगम ही बाहर फेंकते हो? तो रोगी बताए इसके अलावा मम्मी एक लौंग देती है खाने को, लौंग, और एक दवाई योग कंठिका भी देती रहती है। तो ये मम्मी देती है तो ये खा लेता है, जैसे ओबीडियंट चाइल्ड होता है। तो ये तो मम्मी देती है, पर तुम अपनी तरफ से क्या सावधानी बरतते हो? कुछ बरतते हो नहीं बरतते हो? अजी, जब नाक बंद होती है तो मैं उसे भी बाहर निकाल देता हूं बस, और गर्म पानी पीता हूं। यानी नाक साफ कर लेता है, बलगम बाहर फेंकता है और गर्म पानी पीता है, ये करता है। तो अब मैं आगे और थोड़ा सा पंगा लेता हूं इससे। अच्छा, गर्म पानी तुम मम्मी कहती है इसलिए पीते हो, या तुमको खुद लगता है कि गर्म पानी पीना चाहिए ऐसे बलगम में? नहीं, मुझको खुद ही लगता है कि गर्म पानी पीना चाहिए। अब मैं पूछता हूँ ऐसे क्यों लगता है? मतलब जैसे बातें चल रही हैं, जैसे नॉर्मल बातें करते हैं ऐसे ही केस टेकिंग लेते हैं। मम्मी कहती रहती है कि जब गला खराब होता है तो गर्म पानी पीना चाहिए, पर मैं उनकी बात पहले मानता नहीं था, पर अब जब गला ज्यादा खराब हो गया तो मैंने खुद ही गर्म पानी पीना शुरू कर दिया है, और अभी मैं गर्म पानी पीकर आया हूं तो कम खराश हो रही है, इसलिए मुझे लगता है गर्म पानी पीना चाहिए। तो मैं इसको कहता हूं इसका मतलब मम्मी के समझाने से तुमको ये बात समझ नहीं आई थी, पर अब जब गड़बड़ हो गई है तो तुम्हें समझ आई है। हाँ,
हाँ, ऐसे हंस के जवाब दे रहा है वो। तो जो पूरा वार्तालाप रोगी का जो भोलापन है उसके साथ जो मुस्कुराहट का जवाब दे रहा है, जैसे तो वह एक चंट चालाक का मतलब होता है बहुत ही क्लेवर चाइल्ड नहीं है, इंटेलिजेंट चाइल्ड नहीं है, परंतु फिर भी ये बात को अच्छे से समझता है, तो एवरेज चाइल्ड है ये। तो इसको हाव भाव को देखते हुए मैंने कुछ रूब्रिक बनाए हैं और उसको रूब्रिक बना के दवाई का सिलेक्शन करके उसको दवाई खिला दी है और 10 मिनट के बाद कहा कि हम दोबारा बात करेंगे तेरे से, क्योंकि एक्यूट केस है, इसको हम लंबे समय के लिए नहीं छोड़ सकते हैं। रूब्रिक्स में पढ़ के सुना रहा हूं आपको। डेल्यूजन, इंजर्ड, इज बीइंग इंजर्ड, केयरफुलनेस, कॉशियस, फ्रिवुलस, delusion, voice, hearing, follow that he must, playful, play, desire to play, amusement, desire for, light, desire for, objective, reasonable, impressionable, light, desire for, learns easily मतलब comprehension easy, रेवलरी, फेस्टिंग, एक और है विस्लिंग। तो ये कुछ रूब्रिक लिए नहीं थे, वैसे तो मैं उसको बिना रूब्रिक की दवाई दे देता हूं, पर ये समझाने के लिए मैं आपको रूब्रिक बता रहा हूं। तो लैकेसिस 30 की एक डोज खिला के मैंने उसे बिठा दिया था और बिठाने के बाद उसका फॉलो अप पहले पढ़ लेते हैं हम लोग। तो 10 मिनट के बाद से पूछा तो ये कहता है भी अब थोड़ा अच्छा लग रहा है, खराश काफी कम है। मैं पूछता हूँ थोड़ा माने क्या, 5-10%, 50-60%, 80-90%, कितना कुछ कम हो गया होगा या और भी काफी ठीक है? थोड़ा सोच कर बोलता है ये 60% से ज्यादा ठीक हो गया। तो मैं उससे पूछता हूँ अब तुमको परेशानी नहीं लग रही है क्या? लग रहा है कि अब आराम से खेल लूंगा या अभी भी दिक्कत आ रही है दिमाग में? अब तो इतनी खराश नहीं है जी, लग रहा है कि एक बार गर्म पानी पी लूंगा तो फिर मैं बिल्कुल ठीक हो जाऊंगा। तो अभी इसको बाकी दवाई देके भेज दिया है। अब हम रूब्रिक समझते हैं। डेल्यूजन, इंजर्ड, इज बीइंग इंजर्ड। तो ये इंजर माने क्षतिग्रस्त, जिसको कुछ परेशानी हो रही। तो ये गले में जो खराश हो रही है, यानी नॉर्मल जैसा गला था वैसा नहीं रहा, कुछ गड़बड़ हो गई है, तो इसको कहते हैं इंजरी हो गई है। तो इसको गले में खराश हो रही है जी, बलगम आता है, ये उसका इंजरी है। फिर है केयरफुलनेस एंड कॉशियस। तो ये दो रूब्रिक लगभग एक जैसे मिले जुले हैं इस केस में। तो वो क्या कह रहा है, इस कारण से, तो इन दो का मतलब है कि इस कारण से रोगी जो कुछ करता है वो 2-3 रूब्रिकों में दर्शाया गया है। रोगी कहता है कि नंबर 1 बलगम बाहर फेंकता हूं, नाक बाहर फेंकता हूं और गर्म पानी पीता हूं। ये 3 काम केयरफुलनेस और कॉशियस में आते हैं। यानी जो कि आगे और मेरा जुकाम ना खराब हो जाए और गला ना खराब हो जाए, उसके लिए सावधानियां बरत रहा है। तो ये कॉशियस भी है और केयरफुल भी है। कॉशियस ये फ्यूचर के लिए कि आगे ऐसे गड़बड़ ना हो, उसका इंतजाम पहले ही कर रहा है पानी पी पी के, और दूसरा कि कुछ ठंडा पीने से और नुकसान हो इसलिए ठंडा अवॉइड कर रहा है। फ्रीवुलस, फ्रीवुलस माने जो किसी ज्यादा महत्वपूर्ण काम को भी कुछ ज्यादा महत्व नहीं देता है, उसको कहते हैं फ्रीवुलस। तो रोगी पूरी मस्ती में है, यानी वो अपनी बीमारी को लेकर कुछ ज्यादा गंभीर नहीं है। एक और रूब्रिक है डेल्यूजन, वॉइसेस, हियरिंग, फॉलो दैट ही मस्ट। इसका मतलब है कि वो ऐसी आवाजें सुनता है कि उसको फॉलो करो, यानी जैसा वो कह रहा है उसके साथ साथ चलो, उसके पीछे चलो, उसका अनुसरण करो। तो जब अनुसरण करने की बात आती है तो फिर वो करेगा। तो इसका मतलब क्या है, ये वॉइस किसकी है? ये वॉइस है इसकी मम्मी की, ऐसा करना चाहिए। तो मम्मी कहती है, ये बार बार में हर बार यही चूज कर रहा है, मम्मी कहती है। तो अर्थात हमेशा उसके कान में अपनी मम्मी की आवाज गूंजती रहती है कि जैसा उसने कहा है वो बच्चा वैसा ही करे, मतलब मस्ट फॉलो द मम्मी। तो इन रूब्रिकों को कैसे दर्शाया गया है रिपोर्टिंग, बड़ी कमाल की चीज। एक और रूब्रिक है प्लेफुल। तो प्लेफुल के नीचे कुछ पार्ट हैं, इन तीनों को मिला के एक रूब्रिक बनता है प्लेफुल। तो वो क्या है, डिजायर टू प्ले, अम्यूजमेंट डिजायर एंड लाइट डिजायर। ये सब मिला जुला रूप है प्लेफुल का इस बच्चे के केस में। तो ये जो 3 रूब्रिक मैंने बताए अभी, इसमें क्या है कि सभी रूब्रिकों का सम्मिलित भाव रोगी के इस कथन से पता चलता है जी, एंजॉय नहीं कर पाते, मतलब एंजॉय करना चाहता है।
सारे अच्छे काम रुक जाते हैं। तो अच्छे काम कौन कौन से हैं इसके, जिसको इसको मजा देते हैं, जैसे पढ़ाई नहीं कर पाते, खेल नहीं पाते, और फिर मुझे भी बीमार होना अच्छा नहीं लगता है। तो ये जो नॉर्मल रूटीन है, जो नॉर्मल मजे वाली जिंदगी है, वो खत्म हो जाती है, यानी मजे मजे में रहना चाहता है ये इसका मतलब है। ऑब्जेक्टिव रीजनेबल एक और रूब्रिक था, मतलब उसका एकमात्र लक्ष्य क्या है कि स्वयं को बीमार पड़ने से बचाना। क्यों बचाना? क्योंकि वो मस्ती में रहना चाहता है, बीमार पड़ा तो ये मस्ती गायब। इम्प्रेशनेबल मतलब निशान पड़ जाता है, छाप पड़ जाती है किसी की। अब इसके मन पे ये छाप है मम्मी की, तो मम्मी कहती है ऐसे करोगे तो ऐसे होता है, तो इसलिए उसको ये फॉलो कर रहा है। तो मम्मी की छाप है उसके मन पे। एक है लाइट डिजायर फॉर, तो सब कुछ अच्छा अच्छा चाहता है वो। अजी मुझे भी बीमार होना अच्छा नहीं लगता। तो लाइट माने जब लाइट होती है तो आदमी की लाइफ कंफर्टेबल होती है, इजी होती है। तो पढ़ना अच्छा नहीं लगता मतलब खराबी में नहीं रहना चाहता, अच्छाई में रहना चाहता है, मजे में। एक और रूब्रिक है लर्न्स इजली, मतलब कॉम्प्रिहेंशन इजी। तो ये रूब्रिक रडार 10 में नहीं दिया गया है। पहले मम्मी की बात पर वो बच्चा विश्वास नहीं करता था, परंतु एक बार जब मम्मी की बात मानकर उसको करने से उसको लाभ हुआ, तो फिर उसने मम्मी की बात मानना शुरू किया। तो वो जल्दी से मम्मी की उस बात को अब अपना लेता है। इसका मतलब है कि उसकी समझ बहुत तेज है, बात को जल्दी समझ गया वो। अब बात को बहुत जल्दी समझकर अपना लेना, इसी को कहते हैं लर्न कर लिया। तो जल्दी लर्न कर गया ना, तो कब करेगा? जब मम्मी की बात की अहमियत को बहुत जल्दी समझ गया, कॉम्प्रीहेंड कर गया, यानी मम्मी क्या कहने का क्या मतलब है, वो क्या इफेक्ट होगा क्या नहीं होगा, वो सारा टोटल चीज मम्मी की बात की अहमियत को समझ जाना, ग्रेस्प कर जाना, ये है। और सीख गया, फिर उसने अपना लिया। तो इसको कहते हैं लर्न इजली एंड कॉम्प्रीहेंशन इजी। एक और रूब्रिक है रेवलरी एंड फीस्टिंग। तो एक और रूब्रिक दिया है इसमें विस्लिंग। विस्लिंग माने सीटियां बजाना, रेवलरी माने पार्टी शार्टी मस्तीबाजी। तो सीटी कब बजाते हैं, पार्टी बाजी कब करते हैं? तो इसमें आपको मजा आ रहा होता है, पार्टी में गए हो सीटियां मार रहे हो तो आप मजा ले रहे हो, जब भी मार रहे हो ना। तो ये जो लैकेसिस का इंसान है, ये मस्ती भरी जिंदगी जीना चाहता है, मस्ती भरी, किसी की परवाह नहीं करता। ये एंजॉय करो, क्या कहता है क्या नहीं कहता उससे कोई लेना देना इसको नहीं है, पर मुझे तो मजा आना चाहिए ना। पर इसको मजे लेने में ऐसा नहीं है कि दूसरों का नुकसान हो जाए, खुद को तो मजा आए पर नुकसान नहीं होना चाहिए किसी का भी। तो छोटी जो ये प्रैंक करता है वो बड़ी छोटी छोटी होती हैं, उसमें दूसरे लोग थोड़ा बहुत तंग हो सकते हैं, इसको मजा आ सकता है, पर उसकी प्रैंक को दूसरे वाले भी मजा लेते हैं। और साहसी इतना ज्यादा होता है कि ये बड़े लोगों से भी पंगा ले लेता है, मतलब प्रैंक करने के मामले। ये नहीं कि उनको इंजरी करने में, उनको चैलेंज करने में, लड़ाई करने में, वो नहीं। जैसे बच्चे हैं वो टीचर तक से प्रैंक कर लेते हैं, तो उनको डर नहीं लगता। तो देखा उस बच्चे ने कितनी छोटी जानकारी दी है, फिर भी हम दवाई का सिलेक्शन कर लिया, बड़ा सटीक निकला। जबकि लैकेसिस बलगम वाली खांसी में तो कोई देता नहीं है। लैकेसिस का नेचर ही होता है गले में ड्राइनेस हो, चोकिंग हो, जैसे अभी दम घुटने वाला है, आसपास यहाँ का कॉलर है वो भी नहीं बंद कर सकता, गले के पास को टच नहीं कर सकता, हॉट फीलिंग होती है जबकि तो हॉट ही पानी पी रहा है। तो ये सारे जो मिथ हैं एक केस से टूट जाते हैं। जब आप ऐसे हजारों केस देखोगे तो पता लग जाएगा ये तो सारे होम्योपैथी के मिथ है, यानी इनके पीछे सच्चाई नहीं है, तो सब गड़बड़ है। तो उस गड़बड़ को हटाने के लिए ये मेरे वीडियो देखना जरूरी है, सीखने की भावना से, क्योंकि यहां जो सिखा रहा हूं मैं वो सबके वीडियो केसेस मेरे पास हैं, और भविष्य में कभी ना कभी वो वीडियो केस मैं समाज में दे दूंगा, लोगों की परमिशन लूंगा, उसके बाद दे दूंगा। धन्यवाद।